तो गुड मॉर्निंग माय डियर फ्रेंड। तो आज की वीडियो बनती है भाई चाय बिस्कुट पर। तो स्वागत है छोटी सी मिनी ब्लॉग में। आप सुबह सुबह जो उठता हो ना भाई, तो इतना बारिश होती है ना, रात भर जो घर आंगना में कादो कादो हो जाता है। देख सकते हो किस तरीके से कादो हो चुके हो, एक रत्ती भी पैर रखने का जगह नहीं भाई। मन तो कर रहा था यार, क्या बताऊँ, आज दुकान जाने का मन नहीं कर रहा था यार, फिर भी कैसे करके मैं दुकान गया। यहाँ पर रोड पर आने के बाद थोड़ी सी पैर में राहत मिली कि कीचड़ से बच गया भाई। और यहाँ पर आता तो आंटी को बोलता हूँ, आंटी 10 रुपये का थोड़ा पापड़ी हो। तो रैप ची बोल के तो आंटी बोलते क्या बात है, आज वीडियो बना रहा है। मैंने कहा हाँ आंटी क्या करूँ, सुबह सुबह कितने दिन से मैंने वीडियो नहीं बनाया था, इसलिए तो आंटी से रहता हूँ मैं 10 रुपये का पापा, और पापा लेकर मैं निकल जाता हूँ दुकान से। और दुकान से निकलने के बाद देखो ये हमारे गाँव की खूबसूरती। अब यहाँ से मैं जाता हूँ अपने घर, और घर पर जाऊँगा तो पीऊँगा पहले चाय, और यहाँ पर हम आ गए चाय और बिस्कुट। तो आज की वीडियो होती है खत्म।